अगर आपकी फ्रिज के अंदर से भी गोश्त रखने की वजह से खून की बहुत ज़्यादा बदबू आ रही है, क्योंकि फ्रिज के अंदर गोश्त रखने के साथ साथ हमने और ज़्यादा बहुत ज़्यादा चीज़ें रखी होती हैं, फ्रूट्स होती हैं, वेजिटेबल्स होती हैं, तो ये क्या होता है कि खून की जो बदबू होती है जब भी हम फ्रिज खोलते हैं तो वो बहुत ज़्यादा आती है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ खून की बदबू को दूर करने के 3 तरीके शेयर करूँगी, जिनको कि आपने लाजमी फॉलो करना है। और इसके साथ आज मैं आपके साथ चाँप फ्राई की रेसिपी भी शेयर करूँगी, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार हुई थी। बस छोटी-छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। अगर आप भी इस तरह सॉफ्ट एंड जूसी चाँप फ्राई बनाना चाहते हैं, तो फिर आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, तो मेरे चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा, ठीक है? तो फिर इसके साथ ही हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अच्छा, जब भी आपने चाँप फ्राई करनी हो ना, उसको आपने अच्छी तरह से गोश्त को धो लेना है। गोश्त धोने का तरीका भी मैंने आपके साथ पिछली वीडियो में शेयर किया था। आप उस वीडियो को देख के तो गोश्त को धोने का तरीका जो है ना वो देख सकते हैं। अच्छा, गोश्त को मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया, बिल्कुल इतना वॉश किया कि सारा इसके अंदर से जो ब्लड था ना वो निकल गया। आपके सामने गोश्त कितना नीट और साफ़ हो चुका है। अच्छा, जब भी आपने चाँप बनानी हो तो आपने कोशिश करनी है कि थोड़ी-सी इसके अंदर चर्बी वाली बोटी हो, ठीक है ना? क्योंकि मेरे पास गोश्त जो था ना वो ज़्यादा था, ठीक है ना? इसलिए मैंने इसके साथ 2 डिशेज़ बनानी है। इसके साथ ही मैं चाँप को भी स्टीम कर लूँगी और साथ ही मैं जो है ना गोश्त का सालन है वो भी बना लूँगी, ठीक है ना? आपने भी अगर झटपट से 2 चीज़ों को बनाना हो, 2 डिशेज़ बनानी हो, तो आपने मेरी वीडियो को लाज़मी देखना है और आपने देखना है कि मैंने किस तरह से बनाया, ठीक है? इसके साथ ही मैंने चाँप डाल दी, 3 मीडियम साइज़ के प्याज जो थे वो मैंने इसके अंदर डाल दिए, 2 टमाटर डाल दिए, लहसुन और अदरक का जो पेस्ट है 2 चम्मच भर के मैंने इसके अंदर डाल दिए, ठीक है ना? क्योंकि लहसुन और अदरक लाज़मी डालते हैं। साथ में मैंने 3 से 4 हरी मिर्चें इसके अंदर डाल दी। स्पाइसेस में वही बेसिक मसाले जाएँगे और इसके अलावा आपने इसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस आपने नमक डालना है अपने हिसाब से, ठीक है? हल्दी डाल देनी है और सुरख मिर्च डाल देनी है और थोड़ा-सा पानी इसके अंदर डाल के आपने प्रेशर कुकर को जो है ना वो बंद कर देना है, ठीक है? इस तरह की छोटी-छोटी टिप को आपने लाज़मी जो है ना फ़ॉलो करना है, ठीक है? इस तरह बस आपने करके अगर आप इस तरह से लाज़मी जो बनाते हैं ना, तो आप देखेंगे कि आपकी जो चाँप है वो कितनी सॉफ्ट एंड जूसी बनेगी और एक साथ की आपकी 2 डिशेज़ जो है ना वो बन के रेडी हो जाएगी। अच्छा, 15 मिनट प्रेशर कुकर चलाने के बाद मैंने खोल लिया मैंने बस, ठीक है? कुकर के अंदर से मैंने जो सालन था ना, उसको मैंने अलहदा से बना लिया, ठीक है? और जो चाँप थी ना, वो मैंने सेपरेट निकाल के रख ली और ये काफ़ी ज़्यादा जो है ना, सॉफ्ट और नरम हो चुकी थी। अच्छा, अब हम जो है ना, इसकी कोटिंग बनाएँगे, जिसको हमने लगा के चाँप को फ्राई करना है, ठीक है? इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा दही, ठीक है? दही आपने बहुत ज़्यादा जो है ना, खट्टी नहीं लेनी, बल्कि फ्रेश वाली बिल्कुल दही लेनी है आपने, ठीक है? उसके अंदर मैं डालूँगी 1 चम्मच भर के जो है ना कुटे हुए धनिये का, ठीक है? और जो खुश्क धनिया होता है ना, उसको आपने पीसना नहीं है ग्राइंडर में, बल्कि आपने इसको दरदरा सा पीस के ना कूटा हुआ वो डालना है, ठीक है? उसके साथ मैं डालूँगी दड़ा मिर्च की थोड़ी-सी चम्मच, क्योंकि बच्चों के लिए बनानी है इसलिए मिर्च मैंने बहुत तेज़ नहीं करनी है, ठीक है? इसके साथ मैंने ये जो गरम मसाला है ना, इसके अंदर जायफल, जावित्री, ज़ीरा, सूखा धनिया, हर चीज़ इसके अंदर शामिल है। अगर आपने जायफल, जावित्री जो है ना मसाले के अंदर नहीं ऐड की, तो आपने सेपरेट से थोड़ी-सी पीस के इसके अंदर डाल देनी है, ठीक है? उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया नमक हस्बे ज़ायक़ा, नमक मैंने पहले भी चाँप के अंदर डाल दिया था, ठीक है? इसके बाद मैंने हल्दी थोड़ी-सी डाल दी, सुरख मिर्च भी थोड़ी-सी डाल दूँगी, ठीक है? उसके बाद मैं क्या इसके अंदर डालूँगी, थोड़ा-सा मैं इसके अंदर ऐड करूँगी जो है ना ज़र्दे का कलर, ठीक है ना? फूड कलर जो होता है ना ज़र्दा रंग, वो मैं इसके अंदर थोड़ा-सा डाल दूँगी कलर के लिए, ठीक है? बस ये चीज़ें डाल के जो मैं इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स करूँगी, ठीक है? इसके साथ मैंने इसके अंदर जो है ना काली मिर्च का थोड़ा-सा वो भी मैंने इसके अंदर ऐड किया है, काली मिर्च, ठीक है? ये सारी चीज़ें इसके अंदर जाएँगी, फूड कलर भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया, ठीक है? इसके बाद इसको आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और लास्ट में एक चीज़ जो इसके अंदर डाल देनी है, वो आपने अगर कॉर्नफ्लावर है वो डाल दें, मैदा है तो वो डाल दें, नहीं कोई कुछ भी नहीं है ना, फिर आपने बेसन इस जो हर घर में मौजूद होता है ना, आपने बेसन इसके अंदर जो है ना वो ऐड कर देना है, ठीक है? बेसन डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मैं हिला लूँगी। अच्छा, बेसन मैंने इसके अंदर से ना 3 से 4 चम्मच जो है ना वो मैंने इसके अंदर ऐड किए हैं, ठीक है? उसके बाद आपने इसको अच्छी तरह से हिला लेना, कोई भी गुठली ना हो इसके अंदर, ठीक है? अच्छा, उसके बाद मैंने क्या करनी है कि जो मैंने चाँप अलग की हुई थी ना, अच्छा चाँप को आपने थोड़ा ठंडा होने देना है। बिल्कुल गरम-गरम को ना आपने ये जो है ना मैंने कोटिंग बनाई है ना इसको फ्राई करने के लिए, वो गरम-गरम को नहीं लगानी, ठंडा करके आपने इसके अंदर लगानी है, ठीक है? वन बाय वन हर चाँप के ऊपर आपने लगाते जाना है, उसको रखते जाना है अलहदा प्लेट के अंदर। ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त को कोटिंग लगेगी। अच्छा, इसकी जो है ना
कंसिस्टेंसी का आपने बहुत ध्यान रखना है। आपने इस अमेज़े को बहुत ज़्यादा पतला जो है ना वो बिल्कुल भी नहीं कर देना है, ठीक है ना? बस इतना रखना है कि अच्छी तरह से चाँप को जो है ना, जो बैटर मैंने बनाया ना वो अच्छी तरह से इसको चिपक जाए, ठीक है? इसके लगाने के बाद आपने इसको रेस्ट दे देना है 15 मिनट के लिए। उसके बाद आपने इसको डीप फ्राई कर लेना है, ठीक है ना? अगर आप बिल्कुल डीप फ्राई इसको नहीं करना चाहते तो आप लो फ्लेम के ऊपर, ठीक है, इसको शैलो फ्राई भी इसको जो है ना वो कर सकते हैं, ठीक है? इसको मैंने रेस्ट दे दिया अब 15 मिनट का, इसको मैं यूँ ही छोड़ दूँगी। 15 मिनट के बाद जो है ना मैं इसको फ्राइंग करूँगी। सबसे पहले मैंने कढ़ाई के अंदर ऑयल डाल के इसको गरम कर लेना है। बिल्कुल ठंडे ऑयल में आपने इसको नहीं डालना है। ठंडे ऑयल में डालने का ये नुकसान होता है कि जो आपने इसके ऊपर बैटर लगाया ना वो इस तरह से ही इसके ऊपर से जो है ना वो उतर जाएगा, ठीक है ना? ठंडे के ऊपर जो है ना आपने ठंडे ऑयल के अंदर नहीं डालना है, ठीक है? इसको आपने मीडियम फ्लेम के अंदर जो है ना फ्राई करना है और मज़ेदार सी चटपटी सी हमारी जो चाँप फ्राई है ना वो रेडी हो गई। इसके ऊपर लास्ट में आपने हल्का सा चाट मसाला स्प्रिंग कर देना है और ये देखें सॉफ्ट नरम और जूसी सी हमारी चाँपें रेडी हो चुकी हैं। इसको आप दही के रायते के साथ लें, नहीं तो आप इसको केचप के साथ बच्चों को सर्व करें, मेहमानों को सर्व करें। ईद पे ऊपर आपने लाजमी ये चाँप फ्राई जो है ना बना के आपने एंजॉय करनी है। और ये देखिए मज़ेदार सी हमारी चाँप फ्राई रेडी हो चुकी है। नेक्स्ट टिप मैं आपके साथ क्या शेयर करूँगी, अगर आपकी फ्रिज के अंदर गोश्त रखने की वजह से बहुत ज़्यादा स्मेल आ चुकी है, क्योंकि फ्रिज के अंदर पानी भी रखना है, अब हमने बर्फ़ भी रखनी है और सब्जियां भी मैं इसके अंदर रखती हूँ, ठीक है? तो इसके लिए मैं आपको 3 टिप्स बताऊँगी। सबसे पहले टिप क्या है, आपने क्या करना है कि एक लीमू लेना है, लीमू को हाफ़ कट करके ना आपने उसके अंदर डाला मीठा सोडा, ठीक है? उसके अंदर आपने लौंग लगा के इसको फ्रिज में रख देना है, उससे स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। सेकंड टिप आपके सामने मैं शेयर कर रही हूँ, वो क्या है, आपने 2 चम्मच मीठे सोडे के भर के किसी भी छोटी कटोरी के अंदर प्लेट के अंदर डाल के ना आपने इसको फ्रीज़र के अंदर रख देना है। मीठा सोडा है ना जो सारी स्मेल जो है ना खून की बदबू है ना वो उठा लेगा। ना तो आपके पानी के अंदर से स्मेल आएगी, ना ही बर्फ़ के अंदर से जो जो भी कोई आपका फ्रूट या फल पड़ा है ना उसके अंदर से भी कोई भी स्मेल इसके अंदर नहीं आएगी। थर्ड टिप आपने क्या करनी है, आपने लेना है सफ़ेद सिरका। सफ़ेद सिरका हर घर में मौजूद होता है। ठीक है, आपने 2 से 3 चम्मच ले लिए। मैंने ये मेरे पास छोटा डोंगा था, मैंने इसके अंदर हाफ़ डोंगा ना मैंने इसके अंदर सिरके का डाल के ना मैंने इसको फ्रीज़र के अंदर रख दिया, ठीक है? ये मेरे बने 5 से 6 चम्मच, ठीक है? सफ़ेद सिरका डाल के आपने कटोरी के अंदर इसको फ्रीज़र में एक साइड के ऊपर रख दें, तो सफ़ेद सिरका हो गया, फ्रिज से स्मेल दूर करने का ये बेहतरीन तरीका है जी। अल्लाह हाफ़िज़।